दोस्तों, रामू श्याम छत पर चढ़कर देखते हैं कि फगुनिया और सोहन बहुत सारा सोना बक्से में रख रहे होते हैं। उधर रामू और श्यामू डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर श्यामू के इंजेक्शन लगाती हैं और श्यामू चिल्लाता हुआ नीचे गिर जाता है और डॉक्टर रामू के भी इंजेक्शन लगाती है तो रामू चिल्लाता हुआ नीचे गिर जाता है। उधर गांव में शादी होती है और दूल्हा दुल्हन आते हैं। तभी रामू श्यामू देखते हैं कि आज गांव में शादी है तो वह दोनों शादी में जाते हैं और बारातियों को लेकर जाने लगते हैं। तभी दूल्हा दौड़ता हुआ श्यामू के आगे आता है और उसके लड़ जाता है तो श्यामू उसके थप्पड़ मारता है और वह पानी में गिर जाता है। दोस्तों, देखते हैं पापा से प्यार करने वाले कौन कौन लाइक एंड सब्सक्राइब करते हैं।